ये है 16 एम्पियर 5 in 1 पावर प्लग। इसमें लगा है एक किटकैट फ्यूज, एक इंडिकेटर, दो इसमें सॉकेट लगी है, 3 पिन सॉकेट है, जिसमें से एक 6 एम्पियर और एक 16 एम्पियर सॉकेट लगा है। एक इसका स्विच है। हम आपको दो टाइप से इसकी वायरिंग कनेक्शन करके दिखाएंगे। इसमें हम एक वायर ले लेते हैं। वायर का एक सिरा इधर स्विच के ये टर्मिनल है, इनपुट टर्मिनल पे कनेक्ट कर लीजिए। वायर का ये वाला सिरा आप इधर किटकैट फ्यूज के आउटपुट टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। अब वायर आप एक और ले लीजिए। वायर का एक सिरा इधर ये 3 पिन सॉकेट लगा है, जिसमें से 6 एम्पियर भी है और 16 एम्पियर भी। इसका ये फेज वाला टर्मिनल, न्यूट्रल और ग्राउंड अर्थ वाला, फेज वाले टर्मिनल पे आप वायर को कनेक्ट कर लीजिए। ये वाली वायर को स्विच के आउटपुट टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। ऐसे आप 5 in 1 पावर प्लग की खुद से वायरिंग कर पाओगे, किसी की हेल्प लिए बगैर। अगर आपके घर में लगा है कूलर के लिए या फिर एसी के लिए या फिर कोई मिक्सर ग्राइंडर के लिए लगा रखा है, तो इस टाइप का अगर आपके घर में लगा है 5 पिन सॉकेट और जिसमें एक किटकैट फ्यूज है, स्विच है और इंडिकेटर है, यानी कि 5 in 1 है, उसकी वायरिंग आप ऐसे कर पाओगे, वो भी 2 टाइप से। वायर ले लीजिए आप एक। वायर का एक सिरा ये इधर इंडिकेटर लगा है, इंडिकेटर के यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए। वायर का ये वाला सिरा आप स्विच के आउटपुट टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। अब आप ले लीजिए न्यूट्रल के लिए वायर। वायर का एक सिरा इधर सॉकेट के न्यूट्रल टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। और न्यूट्रल वायर को आप यहाँ कनेक्ट कर दीजिए इंडिकेटर के न्यूट्रल टर्मिनल पे। इस टाइप से वायरिंग करने के बाद आप इसमें इनपुट फेज और न्यूट्रल वाली वायर को कनेक्ट कर लीजिए। हमारे पास ये 3 वायर हैं, आपको देखने को मिल रही होगी। ब्लैक है, रेड है और ग्रीन है। ग्रीन वायर का यूज हम पावर सॉकेट में ग्राउंड अर्थिंग के लिए करते हैं। इसको अर्थिंग पॉइंट पे कनेक्ट कर दीजिए। क्योंकि एसी होती है या फिर आपके घर में कोई गीजर वगैरह चल रहा है, उसको अर्थिंग ज़रूरी चाहिए। अगर उसमें कोई भी शॉर्ट सर्किट होता है, ग्राउंड हो जाता है, तब आपको शॉक लगने का खतरा नहीं रहता अर्थिंग की वजह से। ये ग्राउंड अर्थ वाली वायर ग्रीन कलर की हमने कनेक्ट की है। ये रेड वायर फेज वाली है, इसको आप
किटकैट फ्यूज के ये वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। न्यूट्रल वायर इसको आप कनेक्ट कर दीजिए यहाँ पे सॉकेट के न्यूट्रल वाले पॉइंट पे। ये हो गई एक टाइप से वायरिंग इसकी। इस टाइप से अगर वायरिंग करते हो तब भी वायरिंग ये सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम आपको इसको एक बार चालू करके दिखाते हैं कि वायरिंग काम कैसे करती है। इसको पावर में कनेक्ट करते हैं। पावर ऑन किए, अभी स्विच ऑन कंडीशन में है और इसको ऑफ करते ही इंडिकेटर भी ऑफ होगा। और ऑन कंडीशन में आपका कोई एसी चल रहा हो, फ्रिज चल रहा हो, अगर ओवरलोड पे या फिर शॉर्ट सर्किट होगा तब किटकैट फ्यूज कट जाएगा। उस टाइम पे इसकी कंप्लीट पावर ऑफ हो जाती है। एक तो हो गई इस टाइप से वायरिंग। जैसे ऑन करते हैं इंडिकेटर साथ में ऑन होगा। इस कंडीशन में जब भी ऑन करेंगे इंडिकेटर चलता रहेगा, ऑफ करते ही इंडिकेटर ऑफ होगा साथ में। अब दूसरी टाइप से कैसे करते हैं वो हम आपको बताते हैं। इसमें आपको करना कुछ नहीं है, ये वाली वायर को आप निकाल दीजिए यहाँ से, इंडिकेटर वाली को, और इसको दोबारा से यहाँ टाइट कर लीजिए। बदलाव इतना ही करना है आपको। अब इसमें इंडिकेटर वाली वायर को या इनपुट टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए, यहाँ पे स्विच के इनपुट टर्मिनल पे। ये ऐसे, ये आउटपुट हो गया, ये इनपुट हो गया। अब इसको हम आपको ऑन करके दिखाते हैं। इसको ऑन करना, पावर देंगे इसमें, ये देखिए अभी स्विच ऑफ है फिर भी इंडिकेटर साथ में जल रहा है। ऑन करेंगे तब भी जलता रहेगा। इसमें इंडिकेटर डायरेक्ट कर दिया है। इंडिकेटर कब बंद होगा? जब आपका ये फ्यूज कट जाएगा या फिर पावर नहीं रहेगी, तब इंडिकेटर बंद होगा, वरना कंटिन्यू इंडिकेटर जलता रहेगा। ये थी 16 एम्पियर 5-in-1 पावर प्लग की वायरिंग कनेक्शन। उम्मीद करते हैं ये आपको हमने कनेक्शन करके दिखाई ये अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे आप वायरिंग खुद से कर पाओगे किसी की हेल्प लिए बगैर। बिल्कुल आसान तरीका है, दोनों तरीके हमने आपको बता दिए हैं।